हमारी प्रदेश सरकार से मांग है, माननीय शिवराज सिंह चौहान जी, पुलिस विभाग के लिए आप सोचिए, ये एक ऐसा विभाग है जो 18 से 24 घंटे ड्यूटी कर रहा है, अपनी जान माल की पूरी बाजी लगा के जी जान से रोड में। हमने इस कोरोना महामारी में भी देखा कि हर गली चौराहे नुक्कड़ में हर जगह सिर्फ पुलिस आई। आज कोई भी विपदा इस देश की जनता के ऊपर, प्रदेश की जनता के ऊपर आती है तो पुलिस एक सेतु की तरह काम करती है। हर जगह सिर्फ पुलिस रहती है, खेत से लेके जमीन जायदाद से लेके झगड़े से लेके नहर में पानी नहीं आ रहा, तालाब में कोई डूब के मर गया, कोई फांसी लगा लिया, किसी की बीवी भाग गई, हर काम में पुलिस खड़ी है। तो पुलिस के लिए कौन खड़ा है? आज सरकारी विभाग का हर कर्मचारी 10 से 5 अपनी ड्यूटी करता है और घर जाता है, सुकून से अपने बीवी बच्चों को समय देता है, खाना खाता है, एंजॉय करता है। देश में दशहरा, दिवाली, ईद, गुड फ्राइडे, क्रिसमस डे, सारे त्योहारों को वो कर्मचारी सरकारी वर्ग का अपने सुकून से मनाता है, लेकिन हमारी पुलिस आज तक कोई त्यौहार नहीं मनाती। वो 24 घंटे ड्यूटी देती है। ये एक ऐसा विभाग है जिसके साथ बहुत ज़्यादा अत्याचार और प्रताड़ित हो रहा है। आज किसी भी सरकारी कर्मचारी के साथ में हमने ये देखा है कि कोई दुर्भावना, मारपीट होती है तो वो आंदोलन करता है, चाहे नगर निगम से हो, चाहे कलेक्ट्रेट से हो, चाहे कोर्ट से लेके कोई भी कर्मचारी आज आंदोलन करने लगता है। लेकिन हमारा एक पुलिस विभाग ऐसा है जो अपनी बात, अपनी पीड़ा, उनके साथ मारपीट, कई हमारे पुलिस वाले एनकाउंटर में शहीद हो गए, कई जगह उनसे मारपीट की जाती है, दुर्भावना की जाती है, गाली गलौज की जाती है। वो अपनी बात, पीड़ा सरकार तक कैसे पहुंचाए? ना आंदोलन कर सकते हैं, ना हड़ताल कर सकते हैं। आज क्या किया? आज हमने ये मांग रखी है कि इनको 19 से 24 से ग्रेड पे बढ़ाया जाए, 1 पे इनकी पेंशन रैंक चालू करी जाए, जो एरियर रुका हुआ है, इनके 8 घंटे इनकी ड्यूटी ली जाए। इसके लिए आप कानून लाएं, विधानसभा के पटल में इनके लिए आप सवाल उठाएं, उसके लिए सोचिए। हम सारे विधायक और शहर के सांसदों को भी ये ज्ञापन सौंपेंगे और इनके लिए अब शहर का युवा आवाज़ उठाएगा। जरूरत पड़ी तो पूरा शहर ही बंद कराएंगे और अपने पुलिस कर्मचारियों के लिए ये लड़ाई हम शिवराज जी से लड़ेंगे। जरूरत पड़ी तो प्रदेश सरकार के लिए हम अपनी किडनी बेच देंगे, लेकिन डोनेशन देंगे। नाम बताओ। नाम मेरा मोहम्मद इमरान खान।